له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بخاری شریف میں یہ حدیث پاک ہے کہ غیر مسلم آدمی کو جب جہنم میں گرانے کے لیے فرشتے لے کر جائیں گے تو اللہ اس سے ڈائریکٹ گفتگو کرے گا. اللہ پاک پوچھے گا او میرے بندے اگر تجھے دنیا کے سارے خزانے دے دیے جائیں تو کیا اس عذاب سے بچنے کے لیے تو سارے خزانے فدیے میں دے دے گا؟ وہ کہے گا بلا یا رب کیوں نہیں اللہ میں سب کچھ دے دوں گا. اللہ رب العزت فرمائے گا اردتک بأهون من هذا میں نے تو دنیا میں تجھ سے اس سے چھوٹا مطالبہ کیا تھا کہ اللہ تشرک بی شیئا او میرے بندے گناہ جتنے مرضی لے کر آ جا لیکن ان گناہوں کے اندر شرک نہیں ہونا چاہیے. اللہ پاک نے پانچویں سپارے میں دو بار بولا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء اللہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر دے گا لیکن اللہ پاک شرک کو معاف نہیں کرے گا. ساتویں سپارے میں اللہ پاک نے تمام انبیاء اور رسولوں کا ذکر کیا ہے، ان کی اولادوں کا ذکر کیا ہے، ان کے والدین کا ذکر کیا ہے. 18 انبیاء کا تو اللہ نے نام لیے. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وہ کائنات کے لوگوں ان میں سے ایک نہیں، اگر یہ سارے پیغمبر بھی شرک کرتے تو اللہ سب کی نیکییں برباد کر دیتا. انبیاء شرک نہیں کر سکتے، وہ تو دنیا میں آتے ہی شرک کے خاتمے کے لیے. یہ مجھے اور آپ کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ یہ اللہ پاک کا قانون ایسا ہے، اس کی زد میں کوئی پیغمبر آ جائے اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. اللہ نہ کرے میں اور آپ اس زد میں آ گئے تو ہمیں معافی کیسے ملے گی. 24ویں پارے میں سورہ زمر کا سیکل لاسٹ رکوع ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ او میرے محبوب آپ سے پہلے ہم ہر پیغمبر کی طرف یہ وحی کر چکے ہیں اور آج آپ کی طرف بھی کر رہے ہیں لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو اللہ آپ کی بھی نیکیاں برباد کر دے گا. موت سے نہ ڈرے، کوئی بھی ہم میں سے موت سے نہیں بچے گا. آپ سے پہلے بڑی بڑی گاڑیوں والے بھی گزر چکے ہیں، بڑی بڑی فیکٹریوں والے بھی گزر چکے ہیں، بڑے بڑے عہدوں والے بھی گزر چکے ہیں، نہ کسی کے عہدے نے اس کو موت سے بچایا، نہ اس کی گاڑیوں نے اس کو موت سے بچایا، نہ بینک بیلنس نے بچایا. موت سے کوئی بھی نہیں بچے گا، ہم میں سے ہر ایک کا جنازہ اٹھنے والا ہے. موت سے نہ ڈریں، شرک سے ڈریں. شرک سے ڈرے کہ کہیں میرے اعمال کے اندر شرک نہ آ جائے. آج میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انسانیت میں ابلیس شرک کہاں سے لے آیا؟ بابا جی آدم علیہ السلام تو اسلام تو شرک کرنے والے نہیں تھے، ان کی اولاد میں بھی شرک کہاں تھا؟ جب آدم علیہ السلام دنیا سے چلے گئے
उनके जाने के बाद 5 उनकी औलाद में से ऐसे बुजुर्ग हुए हैं जिन्होंने अल्लाह की ऐसी इबादत की, दूर दूर तक लोग उनकी इबादतों की मिसालें दिया करते थे। मैं अपने बेटों को कहती थी, बेटे हो तो ऐसे हो, वद सुआ यहूस यहूक नसर रहिमहुमुल्लाह, ये अल्लाह के वली थे। ये 5 बुजुर्ग चले गए। इबलीस मस्जिद में आया, आके कहता है यार तुम ही बातें वो नहीं करते, वो तुम्हारे अंदर शौक नहीं, वो जौक नहीं, शौक वाली बातें तो वो थी जो वद कर गया, सुआ कर गया, यहूस यहूक नसर कर गए, वो जिस तरह शौक जौक से इबादत करते थे, तुम्हारी ये टूटी फूटी बातें, तुम भी वही शौक पैदा करो। हाँ अगर वाकयतन नहीं तुम वो शौक पैदा करना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक मशवरा देता हूं। इबलीस भी खैर खाई के रास्ते से मशवरा देता है, कहता है तुम ना उन 5 की तस्वीरें अपनी इबादत गाहों में मस्जिद में एक साइड पे रख दो। तुम जब इबादत के लिए आया करोगे, उन 5 पे तुम्हारी निगाह पड़ेगी तो ऑटोमेटिक तुम्हें उनकी इबादतें याद आएंगी और वही शौक तुम्हारे दिलों में भी बेदार हो जाएगा। उन्होंने कहा इस बूढ़े ने बात तो ठीक की, बाहर बंदा कारोबार के झंझट में, बाहर बंदा बीवी बच्चों में, बाहर बंदा दोस्त अहबाब में खो जाता है, वो याद नहीं रहता, तो 5 को देखेंगे तो ऑटोमेटिक उनकी बातें और वो शौक तो हमारे दिलों में आ ही जाएगा। उन्होंने 5 की तस्वीरें अपनी मस्जिदों में एक साइड पे रख दी, अल्लाह की इबादत के लिए आते थे, उन 5 को देखते थे तो उनके दिलों के अंदर इबादत का शौक पैदा होता था, वो शौक से अल्लाह की इबादत करते थे। फिर वो नस्ल चली गई, भूल गए लोग कि कभी ऐसा भी कोई वाक्य पेश आया था। इबलीस फिर आया बूढ़ा बन के, खैरखा बन के, उसने मस्जिद में आते ही शोर बरपा कर दिया। उसने कहा तुम ये क्या कर रहे हो? कहा बुजुर्गो क्या हुआ है? कहा तुम्हारी ये बातें और तुम्हारी ये मिजाल, इधर तो बड़े सरदार को मिलना हो तो बंदा डायरेक्ट नहीं मिल सकता, उसके मुलाजम से टाइम लेना पड़ता है, तुम बादशाहों के शहनशाह तक इबादत पहुंचा रहे हो और डायरेक्ट, और जो तुम्हारा वसीला बनना था उनको तुमने साइड पे रखा हुआ है। कब बुजुर्गों क्या करें? कहा भले मानसो, तुम अपने बुजुर्गों को अपने सामने रखो, तुम अपनी इल्तजाएं अपनी इबादतें इनके हवाले करो, ये तुम्हारी इबादतें और इल्तजाएं अल्लाह तक पहुंचा देंगे। उन्होंने कहा बात तो इस बूढ़े ने ठीक की, ये बड़े सरदार को मिलना पड़े तो इतनी आसानी से तो नहीं मुलाकात होती, ये तो सरदार दुनिया के हैं, वो तो बादशाहों का शहनशाह है, हमारी क्या मजाल कि हमें अपनी बातें उस तक डायरेक्ट पहुंचा दे। इसीलिए अल्लाह पाक ने इस उम्मत को पहले ही बता दिया है फला तजरिबू लिल्लाहिल अम्साल, ओ मेरे बंदो अल्लाह के लिए बंदों की मिसालें ना दिया करो। उन्होंने उन 5 तस्वीरों को अपने सामने सजा लिया, वो सब उनकी इबादत करने लगे, हत्ता के अल्लाह पाक की इस धरती पे एक भी ना रहा जो अल्लाह की इबादत करता हो, सब उन 5 की इबादत करते थे। जब ये सूरत हाल हो जाए फिर 2 में से एक काम होता है साहेब, फिर या क्यामत आती है या अल्लाह का पैगंबर आता है। फिर अल्लाह पाक को तरस आया, अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम के बाद अपना पहला रसूल सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को भेज दिया। नूह अलैहिस्सलाम उस कौम को समझाते रहे, मेरी कौम के लोगों या कौम इबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, इन 5 की इबादत मत करो। इन्होंने जो मुकाम हासिल किया था ना, इन्होंने बाबा जी आदम अलैहिस्सलाम की इबादत करके मुकाम हासिल नहीं किया था, इन्होंने डायरेक्ट अल्लाह की इबादत की थी, तुम भी अल्लाह की इबादत करो। पकड़ लिया उन्होंने, कहा ये हमारे बुजुर्गों का गुस्ताख कहां से आ गया, पकड़ो मारो इसको। नूह अलैहिस्सलाम मार खाते रहे, दिन
दावत देते लोग मारते, रात को दावत देते लोग मारते। अल्लाह पाक का कुरान कहता है वलकद अरसलना नूहन इला कौमिही फलबिसा फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला खमसीना आमा। नूह अलैहिस्सलाम को मार खाते खाते 950 साल हो गए। चंद एक लोग मुसलमान हुए। नूह अलैहिस्सलाम ने हाथ खड़े कर दिया, अल्लाह ये कौम मानने वाली नहीं, इतनी सदियें गुजर गई। इन्नी दाऊतु कौमी लैलम व नहारा, मैंने इनको दावत दिन को भी दी है रात को भी, एक एक के दरवाजे पे जाके तन्हाई में भी समझाया है। फलम यज़िदुहुम दुआई इल्ला फिरारा, ये बड़े बदनसीब हैं, अल्लाह ये तो इतने संग दिल हैं, इनका बूढ़ा मरते हुए भी अपनी औलाद को वसीयत करके जाता है। ला तज़रुन्ना आलिहतकुम वला तज़रुन्ना वद्दम वला सुवाम वला यहूसा व यऊका व नसरा। ये कुरान पाक 29वां पारा सूरत नूह है। ये ना समझना अरबी जानते हैं, अरबी बना के ले आए हैं, आज ही जाके तर्जमे वाला कुरान पढ़िए। अल्लाह इनका बूढ़ा मरते हुए भी अपनी औलाद को वसीयत, अपने खानदान को वसीयत करके जाता हूं, मेरी कौम के लोगों मैं तो जा रहा हूं इस नू गुस्ताख की बात मान के तुमने वद सुवा यगूस यऊक नसर की इबादत नहीं छोड़नी, इनकी इबादत करते रहना। फिर नूह अलैहिस्सलाम ने वो बद्दुआ की, इतनी सख्त बद्दुआ किसी ने नहीं की। अल्लाह पाक ने उनकी बद्दुआ का जिक्र भी कुरान में किया, क्या कहा, रब्बी ला तज़र अलल अर्ज मिनल काफिरीन दय्यारा। अल्लाह इनका ना बच्चा छोड़, ना बूढ़ा छोड़, ना औरत छोड़, इनके हाथों से बना हुआ हमें कोई घर भी नहीं चाहिए, ऐसा अजाब दे कि ये घरों समेत तबाह हो जाए। फिर अल्लाह पाक ने वो अजाब नाजल किया, आसमान ने भी पानी बरसाना शुरू कर दिया, जमीन ने पानी निकालना शुरू कर दिया, वो घरों समेत बर्बाद हो गए। अरे साहेब, लोग बुतों की पूजा नहीं करते थे, उनके बुतों के पीछे उनके बुजुर्गों की तस्वीरें होती थी। अगर सिर्फ पत्थरों की तजीम करते तो हमें सड़कों पर पत्थर कौन बिछाए देता, वो पत्थरों की मूर्तियों के पीछे उनके बुजुर्गों की तस्वीरें हुआ करती थी, वो उनको पुकारते थे, उनकी इबादत करते थे। फिर यहूदियों ईसाइयों ने इसका रंग एक और बदला। सैयद बुखारी सही मुस्लिम में हदीस पाक है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कातल अल्लाहुल यहूद वन नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाहिम मसाजिदा। यहूदी ईसाई बर्बाद हो गए, कई कबीले तबाह हो गए अल्लाह के अजाब से। वजह क्या थी, उन्होंने एक नए अंदाज का शिरक शुरू कर लिया। जब उनमें कोई पैगंबर या नेक आदमी फौत होता था तो वो अल्लाह को छोड़ के उसकी कब्र की इबादत शुरू कर देते थे, वो अपनी इल्तजाएं उस कब्र के आगे रखते थे, वो अपनी इबादतें उस कब्र के आगे रखते थे, अल्लाह के घरों को वीरान, उनकी कब्रों को आबाद कर देते थे। अरे नौजवान, इंटरनेट से तुझे हर चीज मिल जाती है, ये तेरे महबूब पैगंबर की हदीस बुखारी मुस्लिम की है, नेट पे तेरी मेरी जबान में सादा तर्जमे के साथ आ चुकी है, आए तो दुनिया के लोगों के धोखे में ना। यहूदियों ईसाइयों ने कब्रों की इबादत शुरू कर दी, मक्का वाले बुतों की पूजा करते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बुतों की इबादत से रोकते रहे। हत्ता के आप हिजरत करके मदीना पाक आए, मदीना पाक ज्यादा यहूदी ईसाई रहते थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पाक आते ही जो पहला कानून बनाया है, पहला ऑर्डिनेंस, आपने फरमाया हमारे दीन को मानने वाला कोई भी कब्रिस्तान नहीं जाएगा, बस जाओ अपनी मैयत को दफन करके आ जाओ, फिर दोबारा कोई ना जाए। मदीना पाक शुरू इस्लाम में कब्रिस्तान जाने पे पाबंदी थी, पहले तरबियत हुई है, इजाजत बाद में मिली है, पहले अल्लाह ने तरबियत की है। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लज़ीना तद्उना मिन दूनिल्लाह इबादुन अम्सालुकुम, अल्लाह के सिवा गैबी मदद के लिए तुम जिनको आवाज देते हो वो तुम्हारी तरह के बंदे थे, तुम्हारी तरह खाते थे, तुम्हारी तरह पीते थे, वो तुम्हारी तरह चलते थे, दुनियावी जरूरियात उनकी तुम्हारी तरह की थी।
कब्रिस्तान जाने पे पाबंदी है, पहले तरबियत हो रही है। अल्लाह फरमाता है 22वां पारा सूरह फातिर, वल्लज़ीन तदऊन मिन दूनही मा यमलिकून मिन कितमीर। गैबी मदद के लिए तुम अल्लाह के सिवा जिसको आवाज देते हो, वो तो खजूर के अंदर एक गुठली है, गुठली के ऊपर एक पतला सा छिलका होता है। अल्लाह फरमाता है वो तो इस छिलके के भी मालिक नहीं है। अकीदा तौहीद अल्लाह ने समझाया, कमाल कर दिया। तुम में से कोई ये ना कहेगा क़यामत के दिन मुझे किसी ने बताया नहीं था। जरा देख, खजूर एक कब्र है और खजूर की गुठली वो कब्र की मैयत है, और गुठली का छिलका ये मैयत का लिबास है। अल्लाह पाक कहता है जब इसके जिस्म में रूह थी, इसके नाम बड़ी फैक्ट्रियां, बड़े प्लाट, बड़ी गाड़ियां बोलती थी, इसके नाम बड़ा बैंक बैलेंस बोलता था, ये उसी वक्त तक है जब तक रूह है। अरे इसके जिस्म से जब रूह निकल गई, अल्लाह का कुरान कहता है अब ये अपने लिबास का भी मालिक नहीं रहा, कपड़ों का मालिक नहीं। तेरी मुश्किलात ये हल कहां से करेगा? यार आप तो सारे मुझे रोशन और समझदार चेहरे नजर आ रहे हैं, इधर को अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का वली, बुजुर्ग आ जाए, आप उसके कपड़े उतारना चाहे तो वो आपको कपड़े उतारने देगा? क्यों नहीं उतारने देगा? अभी उसके जिस्म में रूह है, अभी वो अपने कपड़ों का मालिक है। अगर इसी के जिस्म से रूह निकल जाए फिर हम उसके कपड़े फाड़ के उतारते हैं, रोकता है? अब क्यों नहीं रोक रहा? अल्लाह का कुरान कहता है मा यमलिकून मिन कितमीर, ये सारी जायदादें, सारे मुरब्बे, सारी बादशाहियां उसी वक्त तक थी जब तक इसके जिस्म में रूह थी। अब रूह निकल गई, अब ये अपने कपड़ों का मालिक नहीं रहा, अब तो ये इतना कमजोर हो गए कब्र की मिट्टी इसके कफन को छीन के खाना शुरू कर दे, ये कब्र की मिट्टी से अपना कफन नहीं छुड़ा सकता, तेरी मुश्किलात हल कहां से करेगा? कब्रिस्तान जाने पे पाबंदी है, पहले क्या हो रही है? तरबियत हो रही है। 22वां पारा सूरह फातिर याद कर, आज ही देख अल्लाह ने कैसे तरबियत की है। कुरान पाक के अंदर मुश्किल मसाइल हैं लेकिन अल्लाह पाक ने तौहीद सबसे आसान अंदाज में समझाई है। सूरह फातिर हवाला भी आसान है, याद कर ले, 22वां पारा है सूरह फातिर है, आयत नंबर 22 है, सादा तर्जमा। अल्लाह फरमाता है वमा यस्तविल अहया वलल अमवात, जिंदा और मुर्दा बराबर नहीं हो सकते। इन्नल्लाहा युस्मिउ मन यशा, बेशक अल्लाह जिसको मर्जी सुना सकता है। वमा अंता बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर, ओ मेरे महबूब पैगंबर जो कब्र में पहुंच जाए उसको आप भी नहीं सुना सकते। आज ही जाके तर्जमा सुन ले, जाके पढ़ ले, जाके तहकीक कर ले अपने उलमा से, ये हवाला याद कर। मेरे महबूब पैगंबर को अल्लाह कहता है, कब्र वाले को तो आप भी नहीं सुना सकते। कब्रिस्तान जाने पे पाबंदी है, पहले क्या हो रही है? तरबियत हो रही है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ हैं, अरे साहेब इंसान को तो अल्लाह ने इतना कमजोर बनाया है, इंसान तो सो जाए उसको पता नहीं चलता कायनात में क्या हो रहा है, सो जाए उसको नहीं पता चलता कायनात के आला लोग। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना बिलाल सहाबा आपके साथ हैं, रात का काफी हिस्सा गुजर गया, सहाबा ने नींद की शिकायत की, अल्लाह के रसूल कोई सहाबी सवारी से गिर ना जाए, स्टे करना चाहिए, रुकना चाहिए। आपने फरमाया रात का काफी हिस्सा गुजर गया, कहीं फजर की नमाज ना रह जाए। सैयदना बिलाल बोले अल्लाह के रसूल गुलाम हाजिर है, आप आराम कीजिए, गुलाम आपको फजर के टाइम बेदार कर देगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्टे किया, सारे सहाबा को आपने रोक दिया, सारे सहाबा सो गए, मेरे महबूब पैगंबर सो गए, सैयदना बिलाल चल फिर के निगरानी कर रहे हैं, निगरानी चल फिर के हो जाती है तो बैठ के भी हो जाती है। सैयदना बिलाल बैठ गए, पीछे सवारी थी, सवारी को टेक लगाई,
जहां से फजर फूटती है उधर टिकटिकी लगा के बैठ गए, पीछे से टेक लगी, सैयदना बिलाल भी सो गए। ये कायनात के आला लोग हैं, इनसे आला कायनात में कोई भी नहीं। पाकिस्तान के सारे नेक लोग जमा कर दो अल्लाह की कसम, एक आपके गुलाम सैयदना बिलाल की अजमत का मुकाबला नहीं हो सकता। वो सो गए, छोटी मौत आई है साहेब, बड़ी मौत नहीं आई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद को भी मौत ही कहा करते थे। आपने हमें सोने की दुआ क्या सिखाई है? अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया, अल्लाह तेरे नाम से मैं मौत में जा रहा हूं। मौत आप कहते थे नींद को भी, ये छोटी मौत आई है सैयदना बिलाल को। सो गए, फजर की नमाज का टाइम गुजर गया, सैयदना बिलाल को पता नहीं चला। मतलूब, अल्लाह ने सच कहा है, इबादत करने वाले भी कमजोर हैं और अल्लाह को छोड़ के जिसकी इबादत करते हैं, जिसको पुकारते हैं, वो भी कमजोर हैं। खुलिकल इंसान ज़ईफ़, अल्लाह पाक ने इंसान को तो कमजोर बनाया है। सैयदना बिलाल से अल्लाह तोल दो यार, पाकिस्तान के क्या पूरी दुनिया के मुसलमानों को तोल दो। सैयदना बिलाल रदी अल्लाह ताला को, जिनका शान इतना है, मुकाम इतना है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा राज की बात कही है, बिलाल मा दखलतुल जन्नत कत्तु इल्ला समेतु खशखशन अलैका फिल जन्ना। वो बिलाल बताओ क्या करते हो? मुझे अल्लाह ने जन्नत की सैर कई दफा करवाई है, मैं जब भी जन्नत में गया हूं तेरे कदमों की आवाज मेरे आगे आगे आती थी। इनसे अल्लाह कौन है? आगे आगे आती थी। फिर मोहब्बत करने वालों ने इस हदीस में अपने कलम को उठा लिया। खा लोगो, अल्लाह पाक ने जन्नत का इफ्तिताह तो अपने महबूब पैगंबर से करवाना है, लेकिन जन्नत में आपसे पहले सैयदना बिलाल चाहेंगे। वो कैसे? कहा नबी अलैहिस्सलाम जब जन्नत में दाखिल होंगे आपकी सवारी की मुहार सैयदना बिलाल ने पकड़ी होगी, इसलिए नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं मैं जब भी जन्नत में गया हूं तेरे कदमों की आवाज मेरे आगे आगे सुनाई देती है। साहेब, प्रोटोकॉल के लिए बंदे के कोई दाई होते हैं, कोई बाएं होते हैं, कोई पीछे होते हैं और कोई आगे होते हैं। ये बिलाल गुलाम को शान हासिल है, जन्नत की तरफ जब आप जाएंगे बिलाल आपके आगे आगे होंगे। इनसे अल्लाह कौन है? वो सो गए, उनको फजर की नमाज का पता नहीं चल रहा। उनको नहीं पता चल रहा तो मेरे महबूब पैगंबर भी सोए हुए हैं, उनको भी पता नहीं चल रहा। इंसान को अल्लाह ने इतना कमजोर बनाया है, वो सो जाए तो उनको पता नहीं चलता कायनात में क्या हो रहा है। नबी अलैहिस्सलाम से अल्लाह कौन आ गया? आप खुद फरमाते हैं दो फरिश्तों को तो मैंने देखा है, एक के हाथ में तराजू था, दूसरा मेरे पास आया, उसने तराजू के एक पल्ले में मुझे रखा, दूसरे पल्ले के अंदर एक आदमी मेरा वजन भारी, फिर 10 के मुकाबले में, फिर 100 के मुकाबले में। फरिश्ता बोला सिन्हु बि अल्फिन, इनको 1000 के मुकाबले में तो लो। आका फरमाते हैं 1000 से तराजू भर गया और मुझ अकेले को 1000 के मुकाबले में तोला गया, मेरा वजन भारी रहा। दूसरा फरिश्ता बोल उठा इनको कब तक तोलोगे? इनके मुकाबले में सारी कायनात भी तोल दो, इनका वजन फिर भी भारी रहेगा। सो गए हैं, आपको पता नहीं चलता तो आपसे अल्लाह कायनात में कोई नहीं है। सबसे पहले बेदार हुए कौन? मेरे और आपके महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले बेदार हुए। और आपको बेदार किसने किया? हदीस पाक में मौजूद है, सहाबा फरमाते हैं कज़हु हाजिबु शम्सी, आपको सूरज की किरणों ने बेदार कर दिया। देहाती, मैं भी देहाती हूँ, आप भी देहाती हैं, हमें तो अच्छे तरीके से पता है ना, जो छत पे सोया हुआ हो अजान सुन के नाना उठ सके तो सूरज की किरणें उसको सोने नहीं देती। नबी अलैहिस्सलाम बेदार हुए, घबरा गए, अइला बिलाल, बिलाल किधर है? अइना मा कुलत या बिलाल, ओ बिलाल तेरे दावे किधर है? सैयदना बिलाल के कानों में आवाज पड़ी, सहमे सहमे डरे डरे उठे, मैंने तो बड़ी तसल्लियां दिलाई थी आपको बेदार कर दूंगा,
डरे डरे नबी अलैहिस्सलाम के करीब आए, अर्ज करते अल्लाह के रसूल मेरा कोई कसूर नहीं, जिस अल्लाह ने आपको सुला दिया था उसी अल्लाह ने मुझे भी सुला दिया है। कब्रिस्तान जाने पे पाबंदी है साहेब, पहले तरबियत हो रही है। अल्लाह फरमाता है 26वां पारा पहला सफा, वमन अज़ल्लु उससे बड़ा गुमराह कौन हो सकता है जो अल्लाह जिंदा को छोड़ के उसको आवाज देता है जो उसकी पुकार को क्यामत तक नहीं सुन सकता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ है, सहाबा कहते हैं सफर के दौरान कब्रिस्तान आ गया, आपने काफले को रोक दिया, अल्लाह के आगे आपने लंबा सजदा किया। फरमाते इतना लंबा सजदा, काफी देर के बाद आप उठे, आप कब्रिस्तान की तरफ चले गए। सहाबा कहते हम भी आपके साथ साथ एक कब्र के पास बैठ के आप इतना रोए, इतना रोए, अब का मन हौला हूं, आपके रोने ने सबको रुला दिया, दाढ़ी मुबारक आपकी तर नीचे मट्टी तर हो गई। काफी देर के बाद आप उठे, आपके आंसू फिर भी थम नहीं रहे, रोते हुए आप कब्रिस्तान से बाहर निकले। एक सहाबी ने जुर्रत करके पूछ लिया, अल्लाह के रसूल ये किस खुश नसीब की कब्र थी? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हादा कब्र उम्मी, ये मेरी वालदा मोहतरमा की कब्र थी। मेरे रब ने मुझे मेरी उम्मत को कब्रों की ज़ियारत से रोक दिया था कि कब्रिस्तान कोई ना जाए। पहले मैंने सजदे में गिर के अल्लाह से इजाजत मांगी है, अल्लाह मेरी उम्मत की तरबियत हो चुकी है, अब यहूदियों ईसाइयों की तरह मेरी उम्मत के लोग मेरे असहाब तुझे छोड़ के मेरी कब्र की पूजा नहीं करेंगे, किसी नेक आदमी की कब्र की इबादत नहीं करेंगे। अल्लाह मैं अपनी वालदा की कब्र के पास से गुजर रहा हूँ, अल्लाह मुझे इजाजत दे दे मैं अपनी वालदा की कब्र की जियारत ही कर लूं। अपने माँ बाप की कब्रों की जियारत के लिए जाया करो, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातर और प्यारी सुन्नत। मुस्लिम शरीफ में मैंने पढ़ा है, फिर आप मदीना पाक तशरीफ लाए, आपने कहा सबको जमा करो, सबको जमा किया गया, आपने खुतबा इरशाद फरमाया, आपने क्या फरमाया, इन्नी नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर फज़ूरूहा फइन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से रोक दिया था, अब मैंने अपने रब से इजाजत ले ली है, अब तुम कब्रों की ज़ियारत के लिए जाया करो, क्योंकि कब्रों की ज़ियारत बंदे को आखरत याद दिलाती है। पत्थर से पत्थर दिल, इंसान का दिल पिघल जाता है कि इधर जो आए पड़े हैं मट्टी की ढेरी बने पड़े हैं, ये इधर ही पैदा नहीं हुए थे, इन्होंने दुनिया के अंदर जवानियां गुजारी, इनको मालो दौलत मिला, इनमें से कई गाड़ियों के मालिक, कई कोठियों के मालिक, कोई प्रोफेसर, कोई डॉक्टर, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर दुनिया में शहाना इन्होंने जिंदगी गुजारी है, लेकिन फिर भी इनको मौत आई, मट्टी के नीचे दब गए, इनकी डिग्रियां भी दफन हो गई, इनके महल्लात, इनका बैंक बैलेंस पीछे से झगड़े पड़ गए, जैसे ये मट्टी की ढेरी बन गए। एक दिन ऐसा जरूर आएगा तेरा मेरा भी जनाजा घर से निकल जाएगा, करोड़ करोड़ों रुपए लगा के कई महीने का जो तू आलीशान महल बना रहा है, दिन रात जो तुझे लगी है ना, बड़ी गाड़ी का कब मालिक बनूंगा, बड़े महंगे टाउन के अंदर महल का मालिक कब बनूंगा, ये सब फरार और धोखा कर जाएंगी। और तुझे एक दिन रात के लिए तेरे साहेब, तेरे घर वाले तुझे घर में भी नहीं रखेंगे, तेरे शाही घर से फकीराना लिबास पहन के, और तेरे घर वाले तो तुझे घर की चारपाई भी नहीं देंगे, कहा जाएगा इसके लिए मस्जिद से वो चारपाई ले आओ जिस पे एक गरीब का जनाजा निकलता है, तेरे शाही महल से भी तेरा जनाजा उसी चारपाई पे निकलेगा। तो फरमाते कब्रिस्तान जाया करो कब्रों की जियारत के लिए, क्योंकि कब्रों की जियारत बंदे को आखरत याद दिलाती है। फिर नबी पाक सल्ला, यही बस नहीं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी खुतबा, आप घर में तशरीफ फरमाए, सैयदना अब्बास वाली आपके साथ है, तकबीर की आवाज आई,
सैयदना अब्बासो अली अर्ज करते अल्लाह रसूल नमाज का टाइम हो गया। आपने फरमाया अब्बासो अली मेरे रब ने इस हालत में भी मुझे नमाज मुआफ नहीं की, मुझे भी साथ लेते चलो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हाथ सैयदना अब्बास के कंधे पे रखा, दूसरा हाथ सैयदना अली पाक के कंधे पे रखा। आयशा रो पड़ी, फरमाती है मैं कुर्बान जाऊं मेरे महबूब पैगंबर नमाज में इस हालत में जा रहे हैं। वरिजलाहु तखुतान, आपके पांव मुबारक जमीन पे खत खींच रहे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हालत में मस्जिद में पहुंचे, आपने नमाज अदा की, नमाज के बाद आपने खुतबा इरशाद फरमाया। ये आपकी जिंदगी का आखिरी खुतबा है जो अजब अंदाज से शुरू हुआ है। आपने फरमाया ओ मेरे साहबा, अल्लाह पाक ने अपने बंदों में से एक बंदे को इख्तियार दिया है, चाहे वो दुनिया में रहे या अल्लाह के पास चला जाए। फख्तार माइंदल्लाह, उसने अल्लाह की मुलाकात को पसंद कर लिया है। जनाबे सिद्दीक रो पड़े, उमर कहते हो सिद्दीक तुझे खैर है? नबी अलैहिस्सलाम ने किसी का वाक्या सुनाया, तुम रो रहे हो? कहा उमर तेरी मां तुझे गुम पाए। अल्लाह के पैगंबर के सिवा कौन हो सकता है जिससे अल्लाह पूछे दुनिया में रहना चाहते हो या हमारे पास आना चाहते हो? ओ उमर, अल्लाह के पैगंबर ने हमें छोड़ने का फैसला कर लिया। जनाबे सिद्दीक भी रो पड़े, उमर भी रो पड़े, आंसुओं की बरसात में नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी का ये आखिरी खुतबा है। आपने फरमाया अला अला, गौर से सुनो, मन काना कबलकुम इदा माता फीहिम रजुल सालेह बनाउ अला कब्रही मस्जिदा, तुमसे पहले कई कौमें इसलिए तबाह हो गई उनमें जब नेक आदमी या पैगंबर फौत होता था तो वो अल्लाह को छोड़ के उसकी कब्र को सजदा गाह बना लेते थे, घर अल्लाह के वीरान उनकी कब्रों को आबाद कर देते थे। वो मेरे साहबा, इन्नी नहीतुकुम अन हाजा, मैं तुम्हें इस काम से रोक के जा रहा हूं, तुमने मेरी कब्र से ये सलूक नहीं करना। अगर अल्लाह पाक के सिवा कोई इबादत के लायक होता तो आप होते। अरे साहेब, अगर आप नहीं है तो मुझे मुआफ कीजिए, आपसे अल्लाह कोई नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं सिर्फ अल्लाह ने मुझे दुनिया का ही सरदार नहीं बनाया। जिब्रील अमीन आपको लेकर बैतुल मक़दस में पहुंचे मेराज की रात, कहा लोगों से भरा हुआ है, ये कौन से लोग हैं? कहा अल्लाह ने अपनी कुदरत ताकत से तमाम अंबिया रसूलों को जमा कर दिया है। किस लिए जमा की है? कहा अल्लाह ने इनको दो रकत नमाज पढ़ने का हुक्म दिए। कहा पढ़ क्यों नहीं रहे? कहा इनको अपने इमाम का इंतजार है। कहा इमाम कौन है या ये रसूलों की जमात क्यों नहीं? अल्लाह को सबसे ज्यादा मोहब्बत आपसे है, आपकी मौजूदगी में कोई पैगम्बर भी मुसल्ला इमामत पर नहीं आ सकता। अल्लाह ने आपको अंबिया का भी इमाम बनाया है, लोगों का भी इमाम बनाया है। नबी अली अल्लाह के सिवा अगर इबादत के लायक कोई कब्र होती तो मेरे महबूब पैगंबर का रोजा पाक होता। अगर आप नहीं है तो फिर कोई नहीं, आपसे अल्लाह कौन है? नबी अली सलाम फरमाते आना सैयदु वलद आदम यौमल कियामत, सिर्फ दुनिया का ही सरदार नहीं, कल क्यामत का दिन होगा, वलीन आखरीन जमा होंगे, फरिश्ते भी सभी बना के खड़े होंगे। आका फरमाते उस दिन की सरदारी अल्लाह मुझे अता करेगा, दो हाथ ऊपर करेंगे सूरज को लगेगा, इतनी शिद्दत की गर्मी के आलम में लोग प्यास से निडाल होकर पानी की तलाश में निकलेंगे, कहीं भी पानी नहीं मिलेगा। हाँ, एक नहर होगी, सारे अंबिया उधर से आके पानी पिएंगे, सारे औलिया उस कौसर से पानी पिएंगे, उस नहर का मालिक अल्लाह ने मुझे बना दिया है। आप फरमाते हैं सबसे पहले जन्नत के दरवाजे को मैं दस्तक दूंगा, अंदर से आवाज आएगी कौन है आज दस्तक देने वाला कौन है? मैं बोलूंगा आना मोहम्मद, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूं, अपनी उम्मत को साथ लेकर आया हूं। अंदर से आवाज आएगी बिकाऊ मेरे तो, बिकाऊ मेरे तो, हाँ आपके बारे में ही तो मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया था। ओ मेरे जन्नत के दरबार, आज जन्नत के आठों दरवाजे बंद कर दो, उस वक्त तक कोई दरवाजा नहीं खोलना जब तक मेरा आखिरी महबूब पैगंबर ना आ जाए। आपसे अल्लाह कोई नहीं है, अल्लाह के सिवा इबादत के लायक को कब्र होती तो आपका रोजा पाक होता, अगर आप नहीं है तो कोई भी नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको अल्लाह की बंदगी करने की तौफीक अता फरमाए और शिरक से अल्लाह में बचने की तौफीक अता फरमाए। वकुल को रिहादा अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिन। माशाल्लाह, ये से फजीलत शेख।